ये देख रहे हैं इंजन कैसे इसका वाइब्रेट कर रहा है। सुजुकी कल्टस 2021 मॉडल है। ये गाड़ी ना मिसिंग कर रही है। चेक इंजन लाइट भी नहीं है, देख रहे हैं मीटर में, और गाड़ी मिसिंग आ रही है। डीटीसी रेट किया है, नो डीटीसी। तो लाइव डाटा में जब इसको चेक किया है ना, इग्निशन टाइमिंग इसकी ना 19 पर जा रही है, और जो मैक्सिमम इंजेक्शन फ्यूल इंजेक्शन की वैल्यूज़ है वो 3 पॉइंट कुछ जा रही है। इसका मतलब है या कोई कोयल, कोई प्लग या कोई इंजेक्टर ना काम नहीं कर रहा है। लेकिन गाड़ी जैसे नॉकिंग कर रही है ना, आगे मैं आपको चेक करवाता हूँ, हंटिंग कर रही है गाड़ी। मैं अभी आपको इसका आरपीएम चेक करवाता हूँ। आरपीएम भी इसका डाउन है। इधर से बैक ऑल आइटम, इधर से इसका आरपीएम देखें। आरपीएम को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ अभी। ये देखें 677 पर ना इसका जो डाउन आरपीएम है वो उधर गया है। ये देख रहे हैं इंजन कैसे इसका वाइब्रेट कर रहा है। ये देख रहे हैं। अभी इसको क्लियर करते हैं, इंशाल्लाह गाड़ी ओके हो जाएगी। ठीक है, ये सिलेंडर काम कर रहा है, प्लग भी सही है, कोयल भी, ये वाला भी ठीक है। ये काम नहीं कर रहा, कोयल काम कर रही है, करंट मार रही है। ठीक है, अभी इसके इंजेक्टर चेक करवाते हैं। अगर ये इंजेक्टर काम कर रहा है गाड़ी का, सही है, गाड़ी बंद हो गई है। ये वाला भी काम कर रहा है, सही है, इंजन वाइब्रेट करने लगा है। ठीक है, दो नंबर का इंजेक्टर कभी काम करने लग जाता है, कभी छोड़ जाता है। अभी ये 2 नंबर का इंजेक्टर है। ठीक है, ये जो तीसरा इंजेक्टर है ना, हमने इसमें बल्ब लगाया लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा। सही है, इसमें इग्निशन का करंट चेक करते हैं जा रहा है कि नहीं। ये तीसरा इंजेक्टर है, इसकी ये वाली जो वायर है ना इग्निशन की है, इसमें करंट आ रहा है, लेकिन जो पल्स वाली वायर है ना, ये वाली ब्लू वायर, इसमें पल्स नहीं आ रहा। चेक करते हैं, रास्ते में ना ये वायर ब्रेक लगती है। तीसरे इंजेक्टर की पल्स वाली वायर में कभी पल्स आता है, कभी नहीं आता। इस वायर को हमने ईसीएम के कनेक्टर तक चेक किया, यहाँ तक ना ये वायर ठीक है। ये वाली वायर है, ये वाली वायर, ये देख रहे हैं, यहाँ तक ये वायर ठीक है। और इधर हमने ना इसको कनेक्ट किया हुआ है, शायद ये वायर अंदर से ब्रेक हो, लेकिन ये है नहीं ब्रेक। इसको अभी चेक कर रहे हैं। और ये जो तीनों इंजेक्टर है ना, ये कभी कभार ना पल्स छोड़ जाते थे, इग्निशन का करंट। तो जो इनकी इग्निशन वाली ये वाली वायर है ना, ये वाली जो वायर है इसकी इग्निशन की, ये वाली वायर ब्रेक थी। ये लाल वायर देख रहे हैं आप, ठीक है, इधर से मैं आपको दिखाता हूँ। ये लाल वाली वायर, इनमें भी ये लाल वायर है, ठीक है, इंजेक्टरों में।